बैगन फ्राई खाना किस किस को पसंद है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। छोटे छोटे साइज़ के 4 मैं बैगन ली हूँ, इसको अच्छे से बीच में कट लगाई हूँ। इसके बाद इसको मैं धोई हूँ। मैं बैगन के बीच में इसलिए कट लगाई हूँ ताकि उसका जो भी कीड़ा वगैरह हो मुझे दिख जाए। इधर एक ग्राइंडर में सरसों और लहसुन और टमाटर को मैं पेस्ट बनाई हूँ, तो ये रेडी हो चुका है। एक पैन में सरसों का तेल, फिर बैगन को मैं फ्राई कर रही हूँ। बैगन को फ्राई करने के लिए मैं ढक दी हूँ, चूँकि वो बैगन का जो पानी वो निकलता है तो बहुत तेज़ उड़ता है। ढकने के बाद देखिए मेरा बैगन फ्राई होकर रेडी हो गया। फिर मैं मसाला को रेडी कर रही हूँ। तो फिर मैं इसे पचफोरना तेल में ऐड की हूँ। उसके बाद जो ग्राइंड किया मसाला को ऐड करने के बाद हल्दी और कश्मीरी मिर्च और स्वाद अनुसार नमक ऐड करने के बाद 5 मिनट इसको मैं अच्छे से भूनूंगी। तो फिर जो बैगन फ्राई किया उसको मैं ऐड कर दी हूँ। तो देख सकते हैं मेरा बैगन फ्राई बनके हो गया रेडी। फिर थोड़ा सा इसमें कस्तूरी मेथी में ऐड कर दी हूँ। तो इसको चावल या रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हैं।